कैसा फील कर रहे हैं आप? और हम सुखी किनारी डैम पर मौजूद हैं। सबसे पहले तो हम आपको सलाम करना चाहेंगे। वैसे रेगुलर हम सलाम करते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन चूंकि आज जम चुके हैं तो बातें इरेगुलर निकल रही हैं। तो पहले सलाम के से पहले हम आपको बता चुके हैं कि हम सुखी किनारी डैम पर हैं, और सुखी किनारी डैम पर हम भी सूख चुके हैं, बिल्कुल बिल्कुल। तो बड़ा ही अच्छा यहाँ पर कल परसों 2-3 दिन बर्फ़ हुई है, तकरीबन 4-4, 5-5 इंच हुई है, ख़त्म हो गई है, सूख चुकी है यहाँ पर। मज़ीद अभी होनी है यहाँ पर।